MH1 ਨਿਊਜ਼ ਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਗੁਰਲੀਨ ਕੌਰ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ ਤੇ। ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਹਾਈਕੋਰਟ ਨੇ ਗੁਰਪੁਰਬ ਤੇ ਪਟਾਕੇ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਦਿੱਤੀ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸ਼ਾਮ 6:30 ਵਜੇ ਤੋਂ ਰਾਤ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ ਚਲਾਏ ਜਾ ਸਕਦੇ ਹਨ ਪਟਾਕੇ। ਨਸ਼ੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਕੋਰਟ ਦਾ ਸੰਮਨ, 3 ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਮੰਗਿਆ ਜਵਾਬ। ਸੰਮਣ ਮਿਲਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ। ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਲੱਗੇ ਆਰੋਪਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਬੇਬੁਨਿਆਦ, ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ FIR ਦਰਜ। ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਸੰਮਣ ਦੇ ਮਸਲੇ ਤੇ ਸੂਬੇ ਦੀ ਸਿਆਸਤ ਗਰਮਾਈ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ BJP ਨੇ ਮੰਗਿਆ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਅਸਤੀਫਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ 'ਚ ਹੋਏ ਹਿੰਦੂ ਨੇਤਾ ਵਿਪਿਨ ਸ਼ਰਮਾ ਦੇ ਕਤਲ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਤਫਤੀਸ਼ ਲਈ ਬਣਾਈ ਗਈ SIT। ਪੰਜਾਬ BJP ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਵਿਜੇ ਸਾਂਪਲਾ ਨੇ ਪੀੜਤ ਪਰਿਵਾਰ ਨਾਲ ਕੀਤੀ ਮੁਲਾਕਾਤ। ਅਮਰਜੋਤ ਬੱਬੇਹਾਲੀ ਤੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਵਿੱਚ ਗੁਰਦਾਸਪੁਰ ਬਾਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਵਕੀਲਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੜਤਾਲ। ਆਪਣੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਅਮਰਜੋਤ ਬੱਬੇਹਾਲੀ ਤੇ ਹੋਏ ਹਮਲੇ ਦੀ ਕੀਤੀ ਨਿਖੇਧੀ। 1984 ਦੰਗਿਆਂ 'ਚ ਮਾਰੇ ਗਏ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇਣ ਲਈ ਦਿੱਲੀ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਸਮਾਗਮ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ। ਸੁਖਬੀਰ ਬਾਦਲ ਅਤੇ ਮਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀਕੇ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ। ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਡਰੱਗਸ ਰੈਕੇਟ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਕੋਰਟ ਨੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਭੇਜਿਆ ਹੈ ਅਤੇ ਛੇਤੀ ਪੇਸ਼ ਹੋਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਸਫਾਈ ਦਿੱਤੀ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਇਸ ਪੂਰੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਤੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਸੰਮਨ ਨੂੰ ਹਾਈਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਚੁਣੌਤੀ ਦੇਣਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਈਕੋਰਟ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਲੀਗਲ ਰੈਮੇਡੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਰਸਤਾ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਸਮਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਔਰ ਮੇਰੀ ਪਾਰਟੀ ਅਸੀਂ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਜੁਡੀਸ਼ਲ ਪ੍ਰਕਿਰਿਆ ਉਸਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਹਨਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਮਨਿੰਗ ਹੈ 319 ਦਾ, ਇਹ ਇਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਹਾਈਕੋਰਟ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਲੀਗਲ ਰੈਮੇਡੀਜ਼ ਆ ਉਹ ਅਸੀਂ ਰਸਤਾ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਧਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਅਤੇ ਸਾਬਕਾ ਕੈਬਨਿਟ ਮੰਤਰੀ ਦਲਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਆਪ ਹੀ ਨਸ਼ੇ ਦੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸਵਾਲ ਚੁੱਕਦੇ ਆਏ ਹਨ। ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਦੇ ਆਗੂ ਮਹੇਸ਼ ਇੰਦਰ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਮਸਲੇ ਤੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ। ਸਾਰੇ ਜਿਹੜਾ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇਖਿਆ, ਜੋ ਗਵਾਹੀਆਂ ਹੋਈਆਂ, ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਏਡੀਆਂ ਏਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਵੀ ਦਿੱਤੀਆਂ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਦੀ ਨੇੜ ਦੀ ਸਾਂਝ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੇ ਵੀ ਸਬੂਤ ਪਹਿਲਾਂ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛਪੇ ਆ। ਫਿਰ ਹੁਣ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਉਹ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਕੀਤੀ? ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਐਥਿਕਸ ਦਾ ਸਵਾਲ ਖੜਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਨੇ ਇਸ ਤੇ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦਿੰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਖਹਿਰਾ ਡਰੱਗਸ ਕੇਸ ਦੇ ਆਰੋਪੀ ਗੁਰਦੇਵ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਲ ਰਹੇ ਹਨ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਾਫੀ ਸੰਗੀਨ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲੱਗੇ ਹਨ ਤੇ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੇ ਆਗੂ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਤੋਂ ਹੁਣ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਖਹਿਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਲੀਡਰ ਆਫ ਦੀ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਸਮਨ ਕਰ ਲਿਆ ਸਰਕਾਰ ਨੇ। ਇਹ ਮਾਰਕੀਟ ਕਮੇਟੀ ਦਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ 20 ਸਾਲ ਹੋਇਆ ਨਾ, ਮਾਰਕੀਟ ਕਮੇਟੀ ਪਲੱਥ ਕੇ ਢਿੱਲਵਾਂ ਦਾ ਉਹ ਸਮਨ ਹੋ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਜੇ ਐਡੇ ਵੱਡੇ ਔਰ ਇਹਦੀਆਂ ਕੋਈ 60-70 ਕਾਲਾਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀਆਂ ਤੇ ਲੀਡਰ ਆਫ ਦੀ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਦੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਉਹ ਤਾਂ ਖਾਸ ਬੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਹੋ ਸਕੇ ਇਹ ਤੇ ਡੀਪ ਜਾਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸੰਬੰਧ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਵੱਡੇ ਔਰ ਉਹਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਅਫਸਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਮੇਨ ਹੀ ਉਹਦਾ ਹਿੱਸੇਦਾਰ ਹੀ ਸਮਝੋ ਵੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਕੋਰਟ ਨੇ ਵੀ ਸਮਨ ਕਰ ਲਿਆ, ਜੇ ਕੋਰਟ ਨੇ ਸਮਨ ਕਰ ਲਿਆ ਤਾਂ ਹੀ ਸ਼ੁੱਡ ਹੈਵ ਟੂ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਔਰ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ। ਖਹਿਰਾ ਹਾਂਜੀ ਖਹਿਰਾ। ਪੰਜਾਬ BJP ਨੇ ਵੀ ਇਸ ਮਸਲੇ ਤੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਤੀਕਰਮ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ BJP ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਵਿਨੀਤ ਜੋਸ਼ੀ ਅਤੇ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ ਤੇ ਸੁਖਪਾਲ ਖਹਿਰਾ ਦਾ ਅਸਤੀਫਾ ਮੰਗਿਆ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਸੰਮਨ ਪੁਲਿਸ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਏਜੰਸੀ ਨੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਸਗੋਂ ਮਾਣਯੋਗ ਅਦਾਲਤ ਨੇ ਬਤੌਰ ਆਰੋਪੀ ਖਹਿਰਾ ਨੂੰ ਇਹ ਸੰਮਨ ਭੇਜਿਆ।
नशे के खिलाफ राजनीति करने वाली आम आदमी पार्टी अज उन्हां दी एक प्रीख्या की घड़ी आ गई है। पंजाब दे अंदर उन्हां दे आप दी पार्टी दे विधायक, पंजाब विधानसभा च विपक्ष के नेता सरदार सुखपाल सिंह खहरा नूं होर किसी ने नहीं, फाजिलका दी कोर्ट ने अडिशनल सैशन जज ने हेरोइन तस्करी केस च बतौर आरोपी समन किया। प्रीक्षा की घड़ी इसलिए है कि ना इहदे पिछे पुलिस है, ना इहदे पिछे NIA है, CBI कोई जांच एजेंसी है, यह कोर्ट है। कोर्ट ने समन किया तो हुण खहरा साहब नूं तुरंत अपने विधायक दल नेता के पद तो इस्तीफा देना चाहिए। मैं तो कहांगा विधायक बतौर विधायक भी इस्तीफा देना चाहिए, और जेकर वो इस्तीफा नहीं देंगे, नशे के उपर साफ राजनीति करने वाले, पॉलिटिक्स ऑफ डिफरेंस करने वाले अरविंद केजरीवाल जी, वो इन्हां नूं तुरंत बर्खास्त करन। इन्ना ही नहीं, सुखपाल खहरा के मामले से कांग्रेस विधायक और पंजाब कांग्रेस के बुलारे राजकुमार वेरका ने भी बयान दिता है। उन्होंने सुखपाल खहरा से आरोप लगाए हैं कि वह इस मसले से मुख्य आरोपी गुरदेव सिंह के नाल रह चुके हैं। सुखपाल खहरा के 9 साथी गुरदेव सिंह पुलाथ, जो कि मार्केट कमेटी का सबका चेयरमैन है, और सुखपाल खहरा का साथी 9 लोगों के नाल पुलिस ने उसनू पकड़िया। कोर्ट ने गुरदेव सिंह और उसके 5 साथियों को 20 साल की सज़ा दी है, और कई 10 साल, कई 6 साल की सज़ा दी है, और कोर्ट ने 30 तरीक नूं सुखपाल सिंह खहरा मुजरिम वजों कोर्ट में पेश होने वास्ते कहा है। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने गुरपुरब से पटाखे चलाने की इजाजत दे दी है। कोर्ट के हुक्म मुताबिक गुरपुरब से शाम 6:30 बजे तो रात 9 बजे तक पटाखे चलाए जा सकते हैं। दिवाली वेले मिले लाइसेंस से 4 नवंबर तक पटाखे बेचे जा सकते हैं। अमृतसर के विपिन शर्मा कतल मामले की तफ्तीश लई SIT बना ली गई है। दसन योग है कि मंगलवार को अमृतसर के भंडारी पुल से विपिन शर्मा की लाश के नाल उन्हां दे परिवार ने प्रदर्शन किया अते इंसाफ की मंग की, जिस नाल रेल आवाजाई से भी माड़ा असर पिया। उत्थे ही वक्खो वक्ख सियासी पार्टियां दे आगू भी इस धरने विच शामिल होए। उधर पुलिस कमिश्नर SS श्रीवास्तव का कहना है कि मामले विच पुलिस नूं कुछ अहम लीड मिली है, पर अजे तक कातल पुलिस की गिरफ्त चों बाहर है। डिटेल्स टिल नाउ आर दैट 4 लोग आए थे। प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में ये आ रहा है कि 2 मोटरसाइकिल थे और 4 लोग थे। उनमें से 2 लोगों ने आके जो फायरिंग की है स्पॉट पे आके, टारगेटेड है, आइडेंटिफाइड करके स्पेसिफिक उन्होंने, जैसे किसी को पहचान के करते हैं उस तरह से उन्होंने टारगेट किलिंग की है। कुछ हमें लीड्स या कुछ जो CCTV के इमेजेस मिले हैं उसमें एक एक्यूज्ड की जो फेस है वो काफ़ी क्लियरली नज़र आ रहा है। सो वी आर बिल्डिंग अप ऑन दैट। इनफैक्ट वी हैव आल्सो गिवन डिटेल्स कि उसमें अगर जो भी उस आदमी के डिटेल स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन देगा दैट पर्सन अबाउट इट। उधर विपिन शर्मा के कतल मामले से पंजाब BJP के प्रधान विजय सांपला अमृतसर पुजे, जिथे उन्होंने पीड़ित परिवार के नाल मुलाकात करके दुख का प्रगटावा किया अते इस वारदात की निखेधी की। इस मौके उन्होंने मीडिया नूं दस्या कि पंजाब विच जो हो रहा है इस नाल डर दा माहौल पैदा हो गया है, अते इस बारे ओ केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह नाल गल करनगे। इस दे नाल ही अमृतसर तो MP गुरजीत सिंह औजला भी पीड़ित परिवार दे घर पुजे। उन्होंने मीडिया नूं दस्या कि यह मामला सरकार दे ध्यान विच लिया जाएगा अते परिवार की हर संभव मदद की जाएगी। जो होया पंजाब उबड़ा डर का माहौल इस वेले पैदा किया जा रहा, और लोग बड़ी दहशत महसूस कर रहे हैं, क्योंकि पिछले 6-7 महीनों चो लगातार वारदात होनी सी, पर पिछले एक हफ्ते तो अगर देखा जाए तो बड़ी स्पीड ना, और परसों जिस दिन विपिन शर्मा जी की अस कहने कि उन्होंने हत्या हुई है, उस दिन ही अगर देखा जाए तो 4-5 घटनावां इको दिन दी। कल भी जोड़ा सबका MLA के बेटे से हमला होया, उस तुसी देख रहे हो कि पूरे पंजाब एक गुंडा तत्व जोड़ा आ उन्हें पूरी तरह सिर चुकया। पर जिन्ना भी यह काम किया बहुत माड़ा काम किया, और जे वो समझते हो गए कि ये किसी साढ़े भाईचारे के फर्क पेगा, वो कताई उन्हों का बड़ा व्डा भुलेखा है इस गल का,
क्योंकि साडा तो समाज जो गुरु के दरसाए मार्ग से चलता है। दो दिन के सीएम के नोटिस साहब के उन्होंने नोटिस आ गई है, पर वो की फैसला किया वो अभी मेरी मेरे ध्यान नहीं गया, पर वो तो जो भी कंपनसेशन वो इस परिवार को मिलेगी। और मैं तो एक ही संदेश दूंगा कि भाई देखो कुछ ताकत साडे देश को खंडारनिया चाहुंदियां ने, साडे जिहड़े भविख आ फ्यूचर है साडे बच्चे उन्हां दा भविख धुंधला करनिया चाहुंदियां ने। देखो इन्हां दे पिछे ना लगियो, ये वो लोग ने जिहड़े हिंदुस्तान दे नाल नफरत करते हैं, जिहड़े साडे भाईचारे नाल नफरत करते हैं, जिहड़े हिंदुस्तान दे वसनीकां नाल नफरत करते हैं। कितें इन्हां दीआं चालां च ना आओ, हत्थ जोड़ के बेनती है अजिहे जिहड़े मनसूबे इहो जिहे इहो जिहीआं घटनावां दुबारा इस धरती ते ना होण। उधर पंजाब विच कानून व्यवस्था नूं लैके अकाली बीजेपी गठजोड़ के आगुआं ने कैप्टन सरकार नूं निशाने ते लिया है। पंजाब बीजेपी के सकत्तर विनीत जोशी अते अकाली विधायक पवन कुमार टीनू ने पंजाब विच विगड़दी कानून व्यवस्था के लिए सूबे की मौजूदा कांग्रेस सरकार नूं जिम्मेवार ठहराया। सत्ता चांदे ही 7 महीने पहले जिवें कांग्रेसियां ने थाने पद्धर की पुलिस का दुरुपयोग शुरू किया, पोलीटिकल वेंडेटा वास्ते उसका दुरुपयोग किया, अपने सियासी बदलाखोरी वास्ते उसका दुरुपयोग किया, उसकी आउटकम है कि आज पंजाब के अंदर क्राइम जो बहुत ज़्यादा बढ़ गया, क्योंकि थाने पद्धर की पुलिस खुल गई है, उन्होंने सरकार का खौफ नहीं रहा। किसी भी खेत्र वाल कोई ध्यान तुसी वेख लो, लॉ एंड ऑर्डर दिन दिहाड़े शरेआम गोलियां मार के लोगों को मारिया जा रहा, चाहे वह लुधियाने एक पास्टर जी की हत्या हो, चाहे लुधियाने एक आरएसएस लीडर की हत्या हो, अमृतसर एक हिंदू नेता की कल शरेआम गोलियां मार के हत्या हो गई, अजे ही हरकीरत सिंह जिहड़ा अध्यापक दल का लीडर सी उहदा भी मर्डर कर दिता गया। मतलब हैरानी हुंदी है कि इस सरकार दे विच पुलिस का की हाल हो गया। शरेआम पुलिस चौंकियों च बैठ के शराब पी जाती है, थाणे च बैठ के शराबा पी जाती है, तो सरकार दा पब्लिक वल बिल्कुल ध्यान नहीं। गुरदासपुर के सबका अकाली विधायक गुरबचन सिंह बब्बेहाली के बेटे अमरजोत सिंह बब्बेहाली से हुए हमले को लेकर गुरदासपुर बार कौंसल के वकीलों ने अमरजोत सिंह बब्बेहाली के हक के लिए हड़ताल की। दसनयोग है कि अमरजोत सिंह बब्बेहाली आप भी एक वकील हैं। बार कौंसल के वकीलों का कहना है कि असी उन्होंने इंसाफ दवाने लिए हर संभव कोशिश करांगे। अमरजोत बब्बेहाली है साढ़े, वो बार के मैंबर आ साढ़े, उन्होंने जोड़ा अटैक किया वो बारे अभी सारे की है, और सारी बार का यूनैनिमस अब डिसीजन होया जोड़ा उन्होंने अटैक होया वो माड़ी गल कंडम किया सारे ने, और असी यह कहा कि जिन्होंने उन्होंने अटैक किया उन्होंने स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। साढ़े कोई सियासी संबंध नहीं, असी कोई सियासी पार्टी नहीं साड़ी बार का, असी जिते साढ़े एडवोकेट की गल है असी एडवोकेट के नाल मदद सारी बार एसोसिएशन अपने हर मैंबर के हर वेले खलोती है, अगर पुलिस उन्हों की गल नहीं सुनती असी प्रोटेस्ट करांगे। इस करके नहीं कि वो किसी पोलीटल पार्टी का संबंध रखते हैं, उस करके नहीं, इस करके कि वो साढ़े बार के मैंबर ने, तो साड़ी ड्यूटी बनती है एज एन ऑफिस बीरर एज एन उन्होंने कोलीग कि असी उन्हों हर कदम से चलीए, अगर यह नहीं करते तो असी प्रोटेस्ट के होर स्ट्राइक्स अगे करांगे जिस अज की। 1984 सिख विरोधी दंगियां च मारे गए सिखां दी याद विच दिल्ली विच गुरमत समागम दा प्रबंध कीता गया। इह समागम गुरद्वारा रकाबगंज विच सच दी कंध विखे होया, जिस विच श्रोमणी अकाली दल दे प्रधान सुखबीर सिंह बादल अते DSGMC दे प्रधान मनजीत सिंह जीके समेत कई धार्मिक अते सियासी शख्सियतां शामिल होईयां। इह समागम विच 1984 दंगियां विच मारे गए सिखां नूं श्रद्धांजलि दित्ती गई। अज 1984 का मेमोरियल जिहड़ा 32-33 साल बाद बन के तैयार होया, इहनू बनन नू 32-33 साल नहीं लगे, सरकारां नू जमीन देण दे विच अज 33 साल दे बाद भी जमीन नहीं दित्ती गई। अखीर गुरद्वारा रकाबगंज साहब पार्लीमेंट दे सामने बनिया, और पहली दफा अज इत्थे 1984 दे शहीदां नू याद कीता गया। इंदिरा गांधी दे मेमोरियल ने होर वड्डे लोकी जिहड़े इह दुनिया छड्ड के जांदे ने उहनां दे स्थान ने। 5000 सिख दिल्ली च, 12000 हिंदुस्तान च, दो गज जमीन नहीं सी, अज इह मेमोरियल बन गया। अज इत्थे 1984 दे विक्टिम्स ही नहीं, हिंदुस्तान दे इंसाफ पसंद लोग भी आए सी, अज सारे धर्मां दे इत्थे राजगुरु, सारे धर्मां दे धर्म गुरु भी इत्थे आए सीगे, उहनां ने आके नतमस्तक कीता, क्रॉस दी पार्टी लाइन आए सीगे। मैं समझदा वां
कि यह स्थान बनने के नाल किते ना किते असी उन्हां दे मुंह ते चपेड़ मारी है जिन्हां ने साडे कतल किए, जिन्हां ने सानू इंसाफ नहीं लैन दिता, जिन्हां ने साडे कातलां नू वड्डियां वड्डियां अहुदे दे के मिनिस्टर बना के जेड प्लस सिक्योरिटीआं सानू अपने मालक दे अपने तख्त ते अकीदा है। ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਉਸ ਮਾਲਕ ਉੱਤੇ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਅਤੇ ਜਗਦੀਸ਼ ਡਾਕਟਰ ਜੀਅਰ ਅੰਦਰ ਸੜਨਗੇ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਜੰਗ ਨੂੰ ਇਸ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰੱਖਾਂਗੇ। ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਪੂਰਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਆ ਕੌਮ ਨੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਸ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਅਕੀਦਾ ਇੱਕ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਬਣ ਕੇ ਔਰ ਲੜਾਈ ਲੜੀ ਆ ਉਸ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਚਾਹੇ ਇੱਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਕਿੰਨਾ ਜ਼ੋਰ ਲਾ ਲੈਣ ਪਰ ਉਹ ਸੱਜਣ ਕੁਮਾਰ ਅਤੇ ਟਾਈਟਲਰ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕਣਗੇ। ਇਹ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਾਤ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਕੋਈ ਰਾਜਨੀਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। 33 ਸਾਲ ਸੇ ਲਗਾਤਾਰ श्रोमणी अकाली दल और सिख कौम लड़ाई लड़ रही है। जब तक ये इंसाफ नहीं मिलेगा, हर साल ये फंक्शन होंगे, हर साल कौम इकट्ठी होगी, या हम लड़ाई लड़ते रहेंगे भावें कोई ये आप सियासत बोलें या कुछ मर्जी, हमें कोई परवाह नहीं है। सचखंड श्री हरिमंदर साहब विच केंद्रीय अजायब घर विच उन्हां तीन सिख जरनैलां दीआं तस्वीरां नूं सुशोभित कीता गया है जिन्हां ने आन बान शान नाल देश की रक्षा की, इन्हां विचों दो ने देश की रक्षा खातर जान दे दित्ती। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਏਅਰ ਮਾਰਸ਼ਲ ਅਰਜਨ ਸਿੰਘ 1965 ਅਤੇ 1971 ਦੀ ਭਾਰਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਜੰਗ ਦੇ ਨਾਇਕ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਜਨਰਲ ਜਗਜੀਤ ਸਿੰਘ ਅਰੋੜਾ ਅਤੇ 1965 ਦੇ ਭਾਰਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸਰਹੱਦ ਤੇ ਜੰਗ 'ਚ ਲੜੇ ਜਨਰਲ ਹਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਂ ਸ਼ਾਮਲ ਹਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਰਹਿਤ ਮਰਿਆਦਾ ਦੇ ਨਾਲ ਸੁਸ਼ੋਭਿਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਕੇਂਦਰੀ ਸਿੱਖ ਅਜਾਇਬ ਘਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਮਹਾਨ ਸੂਰਬੀਰ ਜਰਨੈਲਾਂ ਦੀਆਂ ਜੋ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ੋਭਿਤ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 1965 ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ, 1971 ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਐਸਾ ਕਰਾਮਾਤ ਦਿਖਾਈ। ਪਹਿਲਾਂ 1965 ਦੀ ਜੰਗ ਵਿੱਚ ਜਨਰਲ ਹਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਨੇ ਔਰ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਰਜਨ ਸਿੰਘ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਵਾਈ ਔਰ ਜ਼ਮੀਨੀ ਲੜਾਈ ਉਸ ਨਿਪੁੰਨਤਾ ਨਾਲ ਲੜਾਈ ਕਿ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਨਾਨੀ ਯਾਦ ਕਰਾਤੀ ਔਰ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਪੈਟਰ ਟੈਂਕਾਂ ਦਾ ਅਸਰ ਉਤਾਰ ਪਿੰਡ ਵਿਖੇ ਕਬਰਸਤਾਨ ਬਣਾਤਾ ਔਰ ਅੱਜ ਇਹ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਇਹ ਬਿਆਸ ਤੋਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਇਲਾਕਾ ਬਚਿਆ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਕੇਵਲ ਉਹ ਜਨਰਲ ਹਰਬਖਸ਼ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਅਰਜਨ ਸਿੰਘ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ। ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਹੀ, ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ, ਧੰਨਵਾਦ।